अस्सलामुअलैकुम गाइस, वेलकम बैक टू SMB's ग्रुप कॉर्नर। तो चलिए आज हम आपको एक छोटी सी शेयर कराते हैं। तो चलिए अंदर चलते हैं। ये है गोनेगंडला, छोटा सा विलेज है। ये हमारे नाना का, हमारे ग्रैंडफादर का विलेज है। और चलिए अंदर चलते हैं। ये है मेन एंट्रेंस, मेन गेट। तो हम एंट्रेंस कर चुके हैं अंदर की तरफ। और जो आपको अगर सामने दिख रहे हैं तो वो जो भीड़ दिख रही है ना, वो है शीप्स की झुंड है ना, शीप्स का झुंड। वो है हमारे मामा का बिज़नेस। हमारे मामा शीप फार्म बिज़नेस करते हैं। और ये है हमारे नाना का फार्म हाउस। तो ये है फार्म हाउस है, शीप फार्म है वहाँ पे। आप देख सकते हैं आगे जो भीड़ दिख रही है ना, वो है शीप फार्म। वो खा रहे हैं, पी रहे हैं। और देख सकते हैं आप ये आगे उनका हाइट वेट माशाल्लाह बहुत अच्छा है। और ये लाके करीब 5 मंथ्स हुए हैं। और इनकी देख रेख करने 2 से 3 नौकर है वहाँ पे। 2 से 3 आदमी रहते हैं उनकी देख रेख में। और हमारे मामा ओनर है। आप देख सकते हैं माशाल्लाह कितने अच्छे हैं ना। और ये जो आपको सामने हट दिख रहा है ना, उसके अंदर उनका स्टॉक में खाना पानी दवाइयाँ रखी होती है। और ये जो आपको दिख रहा है ना, ये है उनका फार्म जिसमें वो रहते हैं। और आप देख सकते हैं आगे से। और सराउंडिंग्स कितनी अच्छी है ना, हरियाली है। और जो आपको सामने दिख रहा है ना खेत, वो भी हमारा ही है, हमारे नाना का ही खेत है, वो भी ग्रैंडफादर का। और आप देख सकते हैं यहाँ पे मुर्गियाँ दिख रही है ना, डक्स दिख रहे हैं ना, वो भी हमारे ही है। और हमारे मामा का नाम है NMD समीर। उनका नंबर मैं आगे बताऊंगी आपको, प्लीज़ नोट कर लीजिएगा। कोई भी फंक्शन के लिए चाहिए, कोई भी ओकेशन के लिए चाहिए। अब बकरीद आने वाली है तो बकरीद के लिए उन्हें सेल करने के लिए रखा है हमने। अगर आपको चाहिए तो प्लीज़ कॉल कीजिएगा बकरीद के लिए या कोई भी ओकेशन के लिए, फंक्शन के लिए, मैरिज के लिए, फेस्टिवल के लिए। तो प्लीज़ कॉल कीजिएगा अगर आपको पसंद आए तो। ये ऊपर से व्यू है, ये जो भी व्यू आ रहा है हमारे फार्म हाउस के ऊपर से व्यू है ये। आप देख सकते हैं चारों तरफ हरियाली हरियाली है। वेदर भी कितना अच्छा है ना, पोल्यूशन फ्री वेदर है ना। हाँ, पोल्यूशन फ्री वेदर है, नॉइज़ पोल्यूशन फ्री वेदर भी है। यहाँ सिटीज़ में कहाँ रहता है नॉइज़ पोल्यूशन फ्री वेदर। बस विलेजेस में ही देखने को मिलता है हमें। हम भी कभी कभी जाते हैं हॉलीडेज़ में, या कोई फंक्शन रहा तो जाते हैं हम वहाँ पे। और आप देख सकते हैं कितना अच्छा व्यू है ना। और ये जो बिज़नेस है वो स्टार्ट करके 5 मंथ्स हुआ है। और अगर आपको इंटरव्यू चाहिए हमारे मामा का कि कैसे उन्हें देखभाल उनकी कैसे करते हैं, सारी चीज़ें कैसे मैनेज करते हैं, तो प्लीज़ आप बताइए। मैं अगले वीडियो में उनका इंटरव्यू ज़रूर डालूँगी। तो आप देख सकते हैं आगे कितना अच्छा है ना। ये डक्स है, ये है देख सकते हैं आप, अरेंज करके रखा हुआ है ना जो टब्स, उसमें उनका खाना पानी दाना जो भी रहता है वो डालते हैं उसमें। तो वो आके खा लेते हैं, सुबह शाम उन्हें अच्छे से खिलाते हैं। दोपहर भी उन्हें खिलाते हैं, दोपहर में भी उन्हें खाना खिलाते हैं। आप देख सकते हैं आगे।
ये रहा नंबर, प्लीज़ कॉल कीजिएगा इस नंबर पे। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ कॉल कीजिएगा। बकरीद के लिए अवेलेबल है ये, और जो भी फंक्शन फेस्टिवल है उसके लिए भी अवेलेबल है ये। तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू अवर चैनल SMB's Group Corner. Don't forget to click the bell icon. Bye bye.